Hello guys, welcome to all. Today in this video, I will teach you measures of central tendency. So there are five categories of measures of central tendency. The first one is arithmetic mean. The second is geometric mean. The third one is harmonic mean, then median and mode. So let us first consider arithmetic mean. So suppose x1, x2, x3, xn are the values of a variate x. That means x is a variable and x1, x2, x3 are different values of that variable. Then the arithmetic mean denoted by x bar. So let me explain by the pointer. I am highlighting with the red cursor. You can see the highlighted portion, that is x bar. X bar is equal to x1 plus x2 plus x3 plus so on up to xn. This sum will be divided by n. So n is what? Total number of values. So this can also be written as 1 upon n sigma xi, where I will be equal to 1 to n. So this is the formula for arithmetic mean when the frequency is not given. Please note, this is the formula when the frequency is not given. Now suppose the frequency is given. So x1 occurs f1 times, x2 occurs f2 times, x3 occurs f3 times, and so on. Then the formula for arithmetic mean will be f1 into x1 plus f2 into x2 plus f3 into x3 plus so on up to fn into xn, divided by f1 plus f2 plus f3 plus f4 plus so on up to fn. This can also be written as 1 upon n sigma fi xi, where I is equal to 1 to n. So this is the formula for arithmetic mean when the frequency is given along with the values. Here we can also say that the sum of f1 plus f2 plus f3 plus fn will be represented as n. So n will be equal to f1 plus f2 plus f3 plus f4 plus f5 plus f6 and so on up to fn. And it can also be written as sigma fi, for I is equal to 1 to n. That means f1 plus f2 plus f3 plus so on up to fn. This will be called as total frequency. So now let us have an example. So here you can easily see the frequency distribution is given. The first column is years under, row is years under, and the second one is number of persons. So the persons below 10, the number of persons whose age is below 10 is 15. That means there are 15 persons whose age is below 10. Now there are 32 persons whose age is below 20.
So below 20, we can also consider that below 10 will also be included, because 10 comes inside the 20. So there are 32 people whose age is less than 20. Now this 20 also includes the people whose age is less than 10. Now below 30, there are 51 person. So below 30 will also include below 10 and below 20. Below 40, 78%. So below 40 means all those persons will included whose age is less than 10, 20, 30. So 78 persons are there whose age is less than 40. Then 97 people are there whose age is less than 50, and 109 people are there whose age is less than 60. So what you can find out here is that the number of persons given here is not only frequency, but it's a cumulative frequency. As you can see here, it's a cumulative frequency. That means 15, 32, 51, 78, 97, 109. All these values are part of cumulative frequency, not just frequency. So cumulative frequency always arranged in shorted manner, and it is either in increasing or decreasing form. So we can easily find out here that we have been given the values for X and then the cumulative frequency is given. Now we will rewrite in the form of class and frequency. So how can we extract the frequency from the cumulative frequency? So in the last video, I have told you how the cumulative frequency is made. So basically, cumulative frequency is the sum of previous values of the frequency. So by looking to this table, we can easily understand that below 10 will be written as 0 to 10. And this column is for mid values of X or mid values of this interval. So what will be the mid value of 0 to 10? The mid value of 0 to 10 will be 5. And that we will call as X. Then the number of persons. So you can see below 10 there are 15%. You can see the cursor where I'm highlighting. Below 10 there are 15%. So it is written here as 15. And the product of F into X will be 15 into 5 will be 75. Now the next class interval is 10 to 20. So 10 to 20 will have the mid value as 15. But what will be the frequency? Because in the question it is given cumulative frequency, not frequency. So what will be the frequency? The frequency will be 32 minus 15. That means 32 minus sum of previous values. So 32 minus 15 is equal to 17. Then the product of 15 into 17, that is F into X, will be 255. Then the next category or class is 20 to 30. 20 to 30 will have mid values as 25. And the frequency will be 51 minus 32. So 51 minus 32 will be 19. And the product of F into X will be 475. Then the next class interval is 30 to 40.
mid value will be 35 and the frequency will be obtained by subtracting 78 minus 51. This 78 minus 51. So we will get 27, and the product of this will be 35 into 27 will be 945. Then the next class interval will be 40 to 50. You can see the cursor in the red color. The next class interval will be 40 to 50, and the frequency will be obtained by subtracting 97 minus 78. So 40 to 50 will have mid value as 45. Then 97 minus 78 will be 19, and the product of frequency into x, f into x, will be 855. Similarly, 50 to 60. So look at the cursor where I am highlighting. So 50 to 60 will have cumulative frequency given as 97109. So what will be the frequency? Frequency will be 109 minus 97. 109 minus 97 will be equal to 12. So here frequency is written as 12. And then the product of x into f will be equal to 660. So the sum of f, that means all the values given here, which I am highlighting with the red cursor, all the values given here will have sum of 109. That means 15 plus 17 plus 19 plus 27 plus 19 plus 12 will be equal to 109. And sum of this column, which I am highlighting right now with the red cursor, sum of this column, 75, 255, 475, 945, 855, and 660, will be equal to 3265. Now we have to find out arithmetic mean. So the formula for arithmetic mean is sigma fx upon n. So sigma fx means f into x ka sum, to usko humne pehle hi nikal liya hai, 3265, aur n is total frequency. So n is total frequency means sum of frequencies. Sum of frequency we have already derived, that is 109. So the arithmetic mean will be 3265 upon 109, which is equal to 29.95. So this will be the arithmetic mean. Now the second topic is geometric mean. So for the geometric mean, we can say that if x1, x2, x3, xn are the non-zero values of the variate x, then the geometric mean g is defined as log of g, log base 10. So log of g is equal to 1 upon n sigma fi into log of xi for I is equal to 1 to n. So we can also write it as g is equal to, what will be the geometric mean? G will be equal to anti-log of 1 upon n sigma fi into log of xi. So let us consider an example. Here the class interval is given, and the number of students which lies in that class interval is also given. The class interval represents the marks. So 0 to 10 marks have been achieved by 5 students. 10 to 20 marks have been achieved by 8 students. 20 to 30 marks, between 20 to 30 marks, there are 3 students. And 4 students are there whose marks is between 30 to 40. So we will draw a table having column as mid value x, frequency f, log of x, and f into log of x. So
mid value of x will be 0 to 10. So 0 to 10 mid value, you can see the cursor highlighting in the red color. 0 to 10 will have mid value as 5. Then frequency is 5, so it is written here as 5. Then log of x, so log of 5 will be 0.6990, and frequency into log of x will be equal to 3.4950. That means column of frequency multiplied by log of x column will be equal to 3.4950. Similarly, 10 to 20 class interval will have mid value as 15 and frequency is 8. So this column is basically frequency, not cumulative frequency. So let me tell you again that what is the difference between frequency and cumulative frequency. Cumulative frequency are always arranged in shorted order, either increasing or decreasing. It is a fact. So here you can see that there is 5, then 8, so it is increasing, then 3 decreasing, then 4 increasing. So this cannot be in the cumulative frequency. Cumulative frequency are always arranged in the shorted order. So here it is frequency. So 5, 8, 3, 4, we have just write down all these values for the frequency in the frequency column, and the mid values we have derived from this column, and then we have done the product. Sorry, before product we have find out log of x, means the value of x, then log of x, then 20, log of 25, then log of 35, and then we have find out the product of f into log of x. So the sum of frequency column is 20 and the sum of f into log of x is equal to 23.2739. Now log of g is equal to 1 upon n. So what is n? N is basically sum of frequency. So sum of frequency we have already find out, it is 20. So n is total frequency. So total frequency is 20. Now some sigma f into log of x. Sigma means sum of this value for I is equal to 1 to n. So f into log of x, we have already created a column f into log of x. You can see the cursor highlighted in the red color. F into log of x ka column humne pehle hi bana liya hai. Aur is column mein jo values aayengi, un sabhi ka sum nikalenge, to wo sum aayega 23.2739. To yahan par hame sum hi chahiye, because sigma represents the sum. To yahan par sum jo hai wo 23.2739 hai, to usko humne yahan likh diya hai. Then the calculation, this calculation will give 1.1637. So what will be the g, geometric mean kya hoga? Abhi humne jo nikala hai wo log g nikala. So g will be equal to anti log of this value which have been derived here. So anti log of 1.1637 will be equal to 14.58. so this will be the g. Now the next topic is harmonic mean. Harmonic mean is defined as the reciprocal of the values of the variate. That means harmonic mean is equal to n upon 1 upon x1 plus 1 upon x2 plus 1 upon x3 plus 1 upon x4 and so on plus 1 upon xn, which can also be written as n upon sigma 1 upon xi for I is equal to 1 to n. That means hamare paas x1, x2, x3, x4, x5, x6 up to xn ki values di gayi hongi, aur agar sirf x1, x2, x3 ki values di gayi hain, frequency nahi di gayi hai, to hum us case mein ye wala formula apply karenge jo hamare paas yahan par samne dikh raha hai. Bina frequency ke hum ye wala formula apply karenge, aur
इस फॉर्मूले में जो n होगा वो दैट विल बी द काउंट ऑफ x, दैट मीन्स कितने x दिए गए हैं उनका काउंट होगा. मतलब अगर आपको x1, x2, x3 दिए गए हैं केवल केवल, तो n विल बी इक्वल टू 3, n की वैल्यू 3 होगी. अगर x1, x2, x3, x4 दिए गए हैं तो n विल बी इक्वल टू 4. अगर x1, x2, x3, x4, x5 दिए गए हैं तो n विल बी इक्वल टू 5. सो टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज ऑफ x विल बी इक्वल टू n. सो अगर फ्रीक्वेंसी दी गई है क्वेश्चन में, उस केस में जो फॉर्मूला अप्लाई होगा हार्मोनिक मीन के लिए वो होगा 1 अपॉन h विल बी इक्वल टू 1 अपॉन n सिग्मा आई इज इक्वल टू 1 टू n एफ आई फ्रीक्वेंसी इनटू 1 अपॉन एक्स आई. सो दिस कैन आल्सो बी रिटन एज एफ आई अपॉन एक्स आई सिंपली. सो दिस फॉर्मूला विल बी अप्लाइड व्हेन द फ्रीक्वेंसी विल बी गिवन इन द क्वेश्चन. सो लेट अस कंसीडर एन एग्जांपल. एग्जांपल देखते हैं. तो हमारे को एक क्लास दी गई है और उस क्लास की फ्रीक्वेंसी दी गई है. तो यहाँ पर 40 टू 50 क्लास जो है उसकी फ्रीक्वेंसी 19 है. 50 टू 60 क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी जो है 25 है. 60 टू 70 क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी 36 है. 70 टू 80 क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी 72 है. सो इस तरीके से यहाँ पर वैल्यूज दी गई हैं. अब इसका सॉल्यूशन निकालते हैं. सबसे पहले हम एक कॉलम बनाएंगे x, जो कि मिड वैल्यू को रिप्रेजेंट करेगा. तो इस क्लास की मिड वैल्यूज 40 टू 50 का मिड वैल्यू कितना होगा? 40 टू 50 का मिड वैल्यू 45 होगा. तो यहाँ पर वो 45 लिखा है. देन फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे? फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, यहाँ पर दी गई है वही फ्रीक्वेंसी लिख देंगे हम. यहाँ पर दिया हुआ है 19, तो यहाँ पर हम 19 लिख देंगे फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में. देन हमें निकालना था f इंटू 1 अपॉन x. यहाँ पर देखिए, क्योंकि फ्रीक्वेंसी दी गई है तो हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे. तो फ्रीक्वेंसी एफ आई इंटू 1 अपॉन एक्स आई. यू कैन सी द रेड कर्सर विच आई एम हाईलाइटिंग. फ्रीक्वेंसी एफ आई इंटू 1 अपॉन एक्स आई. तो पहले फ्रीक्वेंसी निकालेंगे और फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई करेंगे 1 अपॉन एक्स आई से. तो यहाँ पर 1 अपॉन एक्स आई वाला कॉलम ये रहा और फ्रीक्वेंसी इंटू 1 अपॉन एक्स आई वाला कॉलम ये रहा. सो 1 अपॉन एक्स मतलब 1 अपॉन 45 की वैल्यू जो है वो है 0.0222. और फ्रीक्वेंसी और 1 अपॉन एक्स इन दो कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब 19 इंटू 0.0222 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें 0.4218 मिलेगा. देन मिड वैल्यू 55, ये कहाँ से आया? 55 इज द मिड वैल्यू फॉर 50 टू 60. इसके आगे जो फ्रीक्वेंसी दी गई है वो है 25. तो यहाँ पर देखिए 55 के आगे लिखा है फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में 25. नाउ 1 अपॉन x मतलब 1 अपॉन x मतलब 1 अपॉन 55. तो 1 अपॉन 55 विल बी 0.0182 एंड फ्रीक्वेंसी इनटू 1 अपॉन x मतलब इस वाले कॉलम और इस वाले कॉलम, फ्रीक्वेंसी और 1 अपॉन x वाले कॉलम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें रिजल्ट मिलेगा 0.4550. इसी तरीके से हमने नेक्स्ट वैल्यू निकाली 60 टू 70 का मिड वैल्यू 65 और उसकी फ्रीक्वेंसी 36. तो यहाँ पर देखिए 65 और 36 लिखा हुआ है. अब 1 अपॉन 65 करेंगे तो हमें मिल जाएगा 0.0154 और 36 इंटू 0.0154 करेंगे तो हमें मिल जाएगा 0.5544. सो फ्रीक्वेंसी इंटू 1 अपॉन एक्स इस वाले कॉलम का सम कितना आएगा? टोटल सम निकलेगा इसका, मतलब इन सभी वैल्यूज को अगर जोड़ेंगे हम 0.4218, 0.4550, 0.5544, 0.9576, 0.6018, 0.4515. अगर इन सभी वैल्यूज को हम जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा 3.4421. और फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम का सम निकालेंगे, मतलब 19 प्लस 25 प्लस 36 प्लस 72 प्लस 51 प्लस 43, तो हमें रिजल्ट मिलेगा 246. मतलब इनका सम जो आएगा वो होगा 256. सो
According to the formula, we have 1 upon h is equal to sigma f into 1 upon x. So, मैंने उसको shortcut में लिख दिया f upon x because f into 1 is equal to f and upon x. So, f upon x upon sigma f. So, you can basically see here. Here it is given n. So, what is n? N is basically sum of frequency. So, sum of frequency को मैंने यहां पर sigma f लिख दिया. Sigma f जो है वो n है. तो sigma f कितना निकल के आया? 246. You can see the cursor highlighted in the red color. Sigma f कितना निकल के आया? 246. तो इसको वापस से सॉल्व करेंगे तो सिग्मा एफ अपॉन एक्स मतलब सम निकालेंगे एफ अपॉन एक्स वाले कॉलम का तो वो निकल के आया था हमारे पास 3.4421. तो 3.4421 डिवाइडेड बाय 246. लेकिन ये क्या है? ये है 1 अपॉन एच. तो एच कितना होगा? एच विल बी इक्वल टू 246. मतलब इसका उल्टा कर देंगे. अभी हमारे पास दिया हुआ है 3.4421 डिवाइडेड बाय 246. H निकालने के लिए हम इसका उल्टा कर देंगे. H will be equal to 246 upon 3.442. तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी 71.4. सो ये है हार्मोनिक मीन. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज मीडियन. सो बेसिकली before explaining the median, let me first explain you three points. That is quartile, decile and percentile. So basically what is quartile? Quartile divides the total frequency into four equal parts. मतलब जो हमारे को frequency दी गई होती है अगर उसको चार equal parts में बांट दें तो वो quartile कहलाता है. और डेसाइल जो होता है वो अगर 10 इक्वल पार्ट्स में फ्रीक्वेंसी को बांट दें तो वो डेसाइल कहलाता है. और 100 इक्वल पार्ट्स में अगर हम दी गई फ्रीक्वेंसी को बांट दें तो वो कहलाएगा परसेंटाइल. तो उसी को मैंने यहाँ पर लिखा है इस वाले पॉइंट में यहाँ पर. सो व्हाट इज मीडियन? तो मैंने अभी आपको बताया क्वार्टाइल को अगर चार पार्ट में बांट दें इक्वल चार फोर पार्ट्स में तो वो क्वार्टाइल होता है. तो जो फोर इक्वल पार्ट्स में बांटेंगे उसमें क्या होगा? क्यू. सपोज क्वार्टाइल इज रिप्रेजेंटेड बाय क्यू. सो क्यू का हम कह सकते हैं कि भाई फोर इक्वल पार्ट्स में बांटा तो उसकी वैल्यूज होंगी क्यू वन क्यू टू क्यू थ्री एंड क्यू फोर. सो यहां पर जो है Q2 जो होगा मतलब जो सेकेंड क्वार्टाइल होगा वही मीडियन होता है. सो ये आपके सामने एक फॉर्मूला है, जनरल फॉर्मूला है Qi इज इक्वल टू एल प्लस आई इंटू एन अपॉन फोर माइनस सी अपॉन एफ इंटू एच फॉर आई इज इक्वल टू वन टू थ्री एंड सो ऑन. तो इसमें अगर हम क्यू टू रखेंगे सपोज अगर वन रखा सपोज तो क्यू वन की वैल्यू क्या आएगी? क्यू वन विल बी इक्वल टू एल प्लस वन इंटू एन अपॉन फोर. वन इंटू एन अपॉन फोर का क्या मतलब होगा? एन अपॉन फोर, क्योंकि वन इंटू एन इज इक्वल टू वन एन. सो एन अपॉन फोर माइनस सी अपॉन एफ इंटू एच. I की वैल्यू अगर 2 रखेंगे तो Q2 will be equal to L plus 2 into N upon 4 minus C divided by F into H. I की वैल्यू 3 रखेंगे तो L plus 3 N upon 4 minus C upon F into H. So इस तरीके से हम Q1, Q2, Q3 की वैल्यूज निकाल सकते हैं. So Q2 निकालेंगे तो Q2 को ही मीडियन कहा जाता है. अगर हम Q2 निकालेंगे मतलब I की वैल्यू अगर 2 पुट कर देंगे
तो जो वैल्यू निकलेगी Q2 निकलेगा उसी को मीडियन कहा जाता है। तो यहां पर देखिए आपके पास जो टर्म्स हैं वो है L, N, C, F और H। तो इनके मीनिंग क्या क्या होते हैं, तो यहां पर मीनिंग दिया गया है L इज बेसिकली लोअर लिमिट ऑफ द क्लास इन विच द पर्टिकुलर क्वार्टाइल लाइज। तो अभी मैं इसको आपको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ कि भाई यहाँ पर L का क्या मतलब है। देन F इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस क्लास, H इज इक्वल टू विड्थ ऑफ द क्लास, विड्थ का मतलब जो क्लास दी गई है उसका गैप कितना है, मतलब अगर कोई क्लास 10 टू 20 है, दी गई 10 टू 20 क्लास है, तो उसका डिफरेंस जो आएगा वो होगा 10, तो विड्थ होगा H, मतलब 10। देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी अप टू एंड इंक्लूडिंग द क्लास प्रिसीडिंग दिस क्लास, तो इसका क्या मतलब है अभी मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूँ। और n इज इक्वल टू टोटल फ्रीक्वेंसी। तो एक एग्जांपल सपोज करते हैं, तो यहाँ पर एग्जांपल लिया हमने, एक कॉलम है क्लास, देन दूसरा कॉलम है फ्रीक्वेंसी, और तीसरा कॉलम हमने बनाया है वो है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। सो क्लास में दिया गया है हमें 8.0 से 8.2, इसकी फ्रीक्वेंसी दी गई है 2, पहले से दिया हुआ है, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी 2। फिर उसके बाद 8.2 से 8.4, इस वाले क्लास की फ्रीक्वेंसी है 5, तो अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मतलब अभी तक की टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, 2 प्लस 5, तो 2 प्लस 5 विल बी इक्वल टू 7। देन 8.4 से 8.6, इसकी फ्रीक्वेंसी दी गई है हमें क्वेश्चन में, ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है 4, तो इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होगी 2 प्लस 5 प्लस 4, मतलब इन तीनों पिछले अभी तक के जितने भी फ्रीक्वेंसी थी उनका सम निकालेंगे तो वो होगा 11। देन इसी तरीके से 8.6 से 8.8 की फ्रीक्वेंसी दी गई 11, इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालेंगे तो ये आएगा 11 प्लस 11, मतलब 2 प्लस 5 प्लस 4 प्लस 11, विच विल बी इक्वल टू 22। देन 8.8 से 9.0, इसकी फ्रीक्वेंसी दी गई है 11, तो अभी तक जितनी भी फ्रीक्वेंसी है इनका अगर सम निकालें तो वो होगा 33। देन 9.0 से 9.2, इसका सम है 11, इसकी फ्रीक्वेंसी है 11, सो अभी तक जितने भी फ्रीक्वेंसी है अगर उनका सम निकालें तो वो होगा 44, जो कि कहलाएगा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो इस तरीके से हमने सभी क्लासेस का क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल लिया, और सम ऑफ फ्रीक्वेंसी जो होता है वो है हमारे पास यहाँ पर 85 विल बी द सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट इन द क्वेश्चन, वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ Q1, Q2, Q3। Q1, Q2, Q3 की वैल्यू निकालनी है। तो Q1 की वैल्यू होगी क्या, Q1 की वैल्यू अभी यहाँ पर ये जो फॉर्मूला है आपको स्क्रीन पर जो दिख रहा है, Q1 की जो वैल्यू होगी वो होगी Q1 विल बी इक्वल टू L प्लस 1 इंटू N अपॉन 4। I की वैल्यू कितनी रखेंगे, 1, तो क्या मिलेगा हमें Q1, तो 1 इंटू N अपॉन 4, 1 इंटू N मतलब N अपॉन 4, माइनस C अपॉन F इंटू H। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले N अपॉन 4 निकालेंगे। तो N अपॉन 4 मतलब N की वैल्यू क्या होगी, N की वैल्यू होगी टोटल सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो N की वैल्यू सम ऑफ फ्रीक्वेंसी मतलब फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम का सम कितना है, 85। सो 85 अपॉन 4 की वैल्यू आती है 21.25। तो 21.25 कौन सी क्लास इंटरवल में लाई करता है, उस वाली क्लास इंटरवल को हम यहां पर फिगर आउट करेंगे। सो मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूं, ये वाली जो क्लास है, ये क्लास जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, ये क्लास हमारे काम की है। कैसे, हमारे पास जो वैल्यू आई है वो है 21.5, 11 से बड़ा होता है, मतलब ये जो वैल्यू है 11 इससे बड़ा होगा,
तो जो भी वैल्यू जिससे बड़ी होंगी वो सब इस वाले कॉलम के अंदर एग्जिस्ट करेंगी। तो यहां पर हम क्या करेंगे, ये वाला जो क्लास है इसको हम फोकस करेंगे, और इस क्लास में जो क्लास इंटरवल दिया गया है वो दिया गया है 8.6 से 8.8, तो ये हमारे काम का है। तो यहां पर 21.25 जो है वो 21.25 के लिए हमने यही वाला क्लास क्यों लिया जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं 21.25 के लिए, क्योंकि 21.25 की वैल्यू जो है वो 11 से बड़ी है। मान लीजिए कि अगर हमारे को वैल्यू जो आ रही होती वो आती 3, तो 3 की वैल्यू जो होती वो यहां पर कंसीडर की जाती, मतलब इस वाले में कंसीडर होती, बिकॉज 3 इज ग्रेटर देन 2। मान लीजिए कि अगर वैल्यू आती 9, तो 9 इस वाले क्लास इंटरवल में कंसीडर किया जाता जो कि ये वाला क्लास है, बिकॉज 9 इज ग्रेटर देन 7। तो जो भी वैल्यू आएगी उस वैल्यू को हम चेक करेंगे कि वो वैल्यू किससे बड़ी है। तो 21.25 11 से बड़ा है, तो ये 21.25 के लिए जो हम क्लास काम में लेंगे वो होगा 22 वाली क्लास, मतलब हम ये वाली क्लास काम में लेंगे, ये जो यहाँ पर दिया गया है ये वाली क्लास, ये क्लास काम में लेंगे क्योंकि 11 से बड़ा है 21.25। तो 11 वाली क्लास में तो आएगा नहीं वो, तो उसको हम किस क्लास में कंसिडर करेंगे, 8.6 से 8.88 वाली क्लास में। तो यहाँ पर 8.6 से 8.88 वाली क्लास का फ्रीक्वेंसी कितना है, 11। ये देखिए फ्रीक्वेंसी ये रही 11, और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है 22, और क्लास इंटरवल क्या दिया हुआ है 8.6 से 8.88। तो 8.6 जो है वो लोअर लिमिट है, 8.8 जो है वो अपर लिमिट है, मतलब 8.6 जो है वो क्लास की क्या है लोअर लिमिट, 8.8 जो है वो क्या है अपर लिमिट, और इस क्लास इंटरवल के अकॉर्डिंग जो फ्रीक्वेंसी है वो है 11, और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है वो है 22। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो दिया गया है उसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम n/4 निकालेंगे, n/4 निकाला यहाँ पर, इसकी वैल्यू जो आई वो आई 21.25। मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, आप हाईलाइट पोर्शन को देखते जाइएगा, इसकी वैल्यू आई 21.25। तो हम क्या करेंगे, 21.25 कौन सी क्लास में लाई करेगी उसको ढूंढेंगे। तो हमने जो ढूंढा उसके अकॉर्डिंग वो क्लास है 8.6 से 8.88। हमने क्या कहा भाई कि जो अभी आपको बताया मैंने कैसे ढूंढेंगे, तो 8.6 से 8.88 जो है ये क्लास यहाँ पर हम काम में लेंगे, और C की वैल्यू क्या होगी, n/4 की वैल्यू तो निकाल ली हमने, क्लास भी निकाल लिया, C की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर जो C दिया गया है ये वाला C, इस C की वैल्यू क्या होगी, तो C की वैल्यू आपको निकालनी है इस तरीके से कि भाई 21.25 वाली जो क्लास थी वो कौन सी थी, 21.25 वाली क्लास आपको ये वाली दी गई थी, मतलब ये वाली मिली थी। तो जो C की वैल्यू होगी वो होगी 22 से जस्ट पहले वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, मतलब 22 से जस्ट पहले कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आई है 11, तो C की वैल्यू जस्ट 22 जो हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकल के आ रही है उससे जस्ट पहले कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है वो होगी C की वैल्यू। तो यहाँ पर जो C की वैल्यू है वो दी गई है 11, तो ये 11 कहाँ से आया, C इज इक्वल टू 11, मतलब ये जो वैल्यू दी गई है C इज इक्वल टू 11 ये कहाँ से आया, ये आया अपने पास जस्ट यहाँ पर जो क्लास है C की वैल्यू हमारे पास जो आई है वो आई है ये वाली क्लास इंटरवल हम काम में ले रहे हैं, मतलब हम क्लास कौन सा काम में ले रहे हैं ये वाला टोटल पूरा। तो इस क्लास में जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है उससे जस्ट पहले कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है 11,
हम 11 को काम मिलेंगे, मतलब प्रीवियस वैल्यू काम मिलेंगे। तो आप यहाँ पर जो है प्रीवियस वैल्यू काम मिलेंगे C की, तो यहाँ पर C की वैल्यू 11। देन लोअर लिमिट ऑफ द क्लास, तो हमारे पास क्लास कौन सी निकल के आई भाई, 8.6 से 8.88, इसमें लोअर लिमिट कौन सी है, 8.6। तो यहाँ पर 8.6 L is equal to 8.6 दिया हुआ है। देन H, H is basically width of the class interval. Width का मतलब कि जो क्लास है उसका डिफरेंस, तो डिफरेंस कैसे निकालेंगे, 8.8 minus 8.6, तो यहाँ पर ये देखिए डिफरेंस आ गया 0.2। और F फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी कौन सी है, ये फ्रीक्वेंसी वो फ्रीक्वेंसी होती है जो क्लास आपने काम में ली हुई होती है, मतलब यहाँ पर अपनी क्लास कौन सी हमने पता लगाई थी, कौन सी क्लास हमारे काम की है, तो वो क्लास है 8.6 से 8.88, ये वाली क्लास है। इस क्लास में जो फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम है उस कॉलम में वैल्यू कितनी दी गई है, 11। कैसे, ये रही वो वैल्यू, जो फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम है उसमें वैल्यू कितनी दी गई है, 11। तो ये हमारी वैल्यू होगी एफ की। आपको ये ध्यान रखना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो सी है, सी की वैल्यू हम पिछली प्रीवियस वैल्यू से निकालते हैं, मतलब जो जिस क्लास में हम काम कर रहे होते हैं उस क्लास इंटरवल के पहले वाली वैल्यू जो होती है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की, वो वैल्यू काम में लेते हैं। और यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी है जिस क्लास में काम कर रहे होंगे, जो क्लास इंटरवल हम काम में ले रहे होंगे उस क्लास इंटरवल में जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू होगी वो हमारे काम की वैल्यू होगी। तो अब हमारे पास एल भी है, एच भी है, एफ भी है, सी भी है, तो इन सब को ध्यान में रखते हुए अगर हम क्यू वन निकालेंगे तो क्यू वन विल बी इक्वल टू 8.6। तो 8.6 किस लिए आया, 8.6 आया इसलिए क्योंकि यहाँ पर फॉर्मूले में जो है वो आपको दिया गया है L, ये L है, L क्या है, लोअर लिमिट ऑफ द क्लास। तो लोअर लिमिट ऑफ द क्लास जो है वो यहाँ पर L है। देन फॉर्मूले में आगे दिया हुआ है I n upon 4, तो I की वैल्यू कितनी होगी, 1। अभी हम Q1 निकाल रहे हैं इसलिए I की वैल्यू 1 होगी। सो 1 into n upon 4 can also be written as n upon 4, मतलब यहाँ पर जो 1 into n upon 4 I की जो वैल्यू है वो 1 ले रहे हैं हम, तो 1 into n upon 4 will be equal to n upon 4 डायरेक्ट हो जाएगा क्योंकि I की वैल्यू 1 है, Q1 निकाल रहे हैं हम। फिर C की वैल्यू निकालनी है, निकाल दी हमने पहले से ही, फिर F की वैल्यू और H की वैल्यू, तो इन सभी को हम पुट करेंगे अपने फॉर्मूला में तो हमें ये मिलेगा 8.6 प्लस n by 4 मतलब 85/4 माइनस f माइनस c अपॉन f इंटू h। इन सब की वैल्यू हमने लिख दी, इसको सॉल्व करने के बाद हमें मिलेगा 8.78। अब हमें निकालना है Q2। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि Q2 जो होता है वो मीडियन होता है, तो मीडियन निकालना है तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, Q2। तो ये देखिए Q2 जो है उसका फॉर्मूला होगा L प्लस, ये जो यहाँ पर दिख रहा है आपको ये L है, लोअर लिमिट ऑफ द क्लास, L प्लस 2n/4। Q2 निकाल रहे हैं तो I की वैल्यू कितनी होगी, 2। तो अब यहाँ पर कितना होगा, 2n/4, ऊपर फॉर्मूले में I इंटू एन अपॉन 4 है, तो यहाँ पर 2n/4 होगा, माइनस c अपॉन f इंटू एच, ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले हम 2n/4 निकालेंगे, तो 2n/4 जो है उसकी वैल्यू आएगी 42.5। तो 42.5 वाली क्लास कौन सी है पहले हम वो पता लगाएंगे, तो ऊपर चलते हैं, 42.5 वाली क्लास कौन सी है, सो 42.5 जो है वो 33 से तो बड़ा होगा, तो 33 तक तो अगर आता वैल्यू तो वो वाली क्लास ये वाली होती फिर,
लेकिन अभी 42.5 है तो वो 33 से बड़ा है, इसलिए हमारी जो क्लास होगी वो ये वाली क्लास होगी काम की। तो ये वाली क्लास हम काम में लेंगे 42.5 के लिए, बिकॉज 42.5 इज ग्रेटर देन 33। तो 42.5 के लिए हम ये वाली क्लास काम में लेंगे। अब इस वाली क्लास में जो क्लास इंटरवल है वो दिया गया है 9.0 से 9.2, जो फ्रीक्वेंसी है वो है 11 और जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है वो है 44। लेकिन सी यहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर हम यहाँ पर लिखेंगे तो वो L इज इक्वल टू जो क्लास हमने निकाली है वो है 9.0 से 9.2। तो इसकी लोअर लिमिट जो होगी वो होगी 9.0। देन H क्या होगा? H होगा क्लास का डिफरेंस 9.2 से 9.0, इसका डिफरेंस। और C 33 कैसे आया? तो C जो है हमने जो क्लास काम में ली थी वो क्लास कौन सी काम में ली थी? ये वाली क्लास काम में ली थी हमने, ये वाली क्लास, ये हमारे काम की है क्योंकि 42.5 जो है वो 33 से बड़ा है, तो ये वाली क्लास हमने काम में ली थी। C की वैल्यू क्या होगी? अभी जस्ट मैंने पहले जस्ट Q1 के केस में बताया था, C की वैल्यू वो होगी जो 44 मतलब इस वाली क्लास में जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की वैल्यू मतलब 44 जो है मतलब इस वाली क्लास में जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है जो कि 44 है उससे जस्ट पहले वाली वैल्यू, तो मतलब जस्ट पहले वाली वैल्यू कौन सी है? 33। तो 33 जो है वो वैल्यू होगी आपकी सी की, ये देखिए मैं हाईलाइट कर रहा हूं। और फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू 11, ये कहां से आया? फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू 11 जो है ये आपका जो है ये आएगा, हमारी क्लास कौन सी है भाई? 9.2 से 9.0 वाला। तो इसमें फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी है? आइए देखते हैं फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी है। 9.0 से 9.2 में ये रही क्लास। इस क्लास में फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में कितनी वैल्यू दी गई है? 11। तो ये जो 11 है यही आपकी फ्रीक्वेंसी है, मतलब F की वैल्यू होगी। तो यहाँ पर जो है हमने फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जो है वो F इज इक्वल टू 11 लिख दी। अब इन वैल्यूज को फॉर्मूले में पुट करेंगे, Q2 निकालेंगे, तो Q2 निकाला तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 9.17। ठीक इसी तरीके से हम Q3 भी निकाल सकते हैं। तो Q3 निकालने के लिए हमारे पास Q3 मतलब I की वैल्यू कितनी होगी भाई? 3। तो हमारे पास जो यहाँ पर बनेगा वो होगा 3n/4। तो 3n/4 का हम वैल्यू निकालेंगे तो वो होगा 63.75। 63.75 की क्लास अगर हम फाइंड आउट करने जाएंगे तो 63.75 जो है वो 57 से तो बड़ा होगा, मतलब 57, ये देखिए हाईलाइट कर रहा हूँ मैं, 57 से तो बड़ा होगा। तो मतलब जो क्लास हमारी आएगी काम में वो होगी ये वाली क्लास जो मैंने हाईलाइट किया है। तो मतलब हमारी क्लास कौन सी होगी? हमारी क्लास होगी 9.4 से 9.6। तो यहां पर देखते हैं, ये देखिए क्लास जो यहां पर हमने निकाला वो है 9.4 से 9.6, मैं हाईलाइट कर रहा हूं, देखिएगा आप। तो 9.4 से 9.6 जो है ये हमारी क्लास होगी। फिर ठीक इसी तरीके से हमने L निकाल लिया लोअर लिमिट ऑफ द क्लास, देन H निकाला मतलब डिफरेंस ऑफ द क्लास, फिर C निकाला 57। ये 57 कहाँ से आया भाई? 57 अगेन हम चलते हैं अपनी टेबल में। सो हमारी क्लास कौन सी है? 9.4 से 9.6, मतलब हमारी क्लास तो ये वाली क्लास है 9.4 से 9.6। इस वाली क्लास में क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में कितनी वैल्यू दी गई है? 67। तो 67 से जस्ट पहले कौन सी वैल्यू है? 57। तो वो वैल्यू होगी हमारी सी की वैल्यू। और एफ इज इक्वल टू 10 जो है ये कहां से आया? एफ इज इक्वल टू 10
आपका जो क्लास है हमारा 9.4 से 9.6, इसको वापस हाईलाइट करते हैं। 9.4 से 9.6 इस वाली क्लास में फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में कितनी वैल्यू दी गई है? फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में वैल्यू दी गई है 10। तो हम यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू लेंगे, एफ की वैल्यू लेंगे, वो होगी 10। ये देखिए मैंने हाईलाइट किया। इन सभी वैल्यूज को फॉर्मूले में पुट करेंगे, हमें मिल जाएगा Q3। देन नेक्स्ट टॉपिक इज मोड। सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर मोड? मोड का फॉर्मूला होता है L मतलब लोअर लिमिट ऑफ द क्लास L plus FM minus F1 अपॉन 2 FM minus F1 minus F2 into H। तो यहां पर FM, F1 और F2 और H का क्या मीनिंग है और L का क्या मीनिंग है? तो बेसिकली L इज द लोअर लिमिट ऑफ द क्लास। तो क्लास हमें ढूंढनी पड़ेगी, कौन सी क्लास है, अभी बताता हूं आपको एग्जांपल में। देन FM जो होगी वो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होगी, और F1 और F2 उस फ्रीक्वेंसी के पहले वाली फ्रीक्वेंसी और बाद वाली जो फ्रीक्वेंसी होगी वो होगी F1 और F2। इसका क्या मतलब है, एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। तो सपोज कि हमारे पास जो क्वेश्चन है वो दिया गया है, ये सामने जो आपको दिख रहा है क्लास फ्रीक्वेंसी, और हमने निकाला है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो क्लास और फ्रीक्वेंसी जो है आपको ऐसा दिया गया है, मतलब ये रही आपकी क्लास और फ्रीक्वेंसी। अब यहाँ पर जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है बिल्कुल ठीक उसी तरीके से निकला हुआ है जैसे अभी जस्ट पिछले वाले एग्जांपल में मीडियन के लिए हमने निकाला था, आपको जो समझाया था, और ये एग्जैक्टली वही एग्जांपल है जो मीडियन के लिए हमने यूज़ किया है। जो अभी ऊपर वाला जो एग्जांपल था वही एग्जांपल है, बस अब हम क्या करेंगे, अब हम इस एग्जांपल के लिए मोड फाइंड आउट करेंगे, मोड। तो आइए देखते हैं कैसे होगा। तो मॉडल क्लास कौन सी होगी? तो मॉडल क्लास का मतलब होता है वो वाली क्लास जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे मैक्सिमम है। तो आपको क्या करना है, ये वाला जो कॉलम है मतलब ये फ्रीक्वेंसी का जो कॉलम है इसमें वो वाली वैल्यू ढूंढनी है जो सबसे बड़ी है। तो सबसे बड़ी कौन सी वैल्यू है? सबसे बड़ी वैल्यू है 13। तो 13 के सामने कौन सा क्लास है? 13 के सामने जो क्लास है वो है 9.2 से 9.4। तो 9.2 से 9.4 जो होगा वो कहलाएगा मॉडल क्लास, वो कहलाएगा आपका मॉडल क्लास। मतलब जो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी होगी उस फ्रीक्वेंसी के सामने जो क्लास दी गई होगी वो होगी मॉडल क्लास। अब L कैसे निकलेगा? L विल बी लोअर लिमिट ऑफ द क्लास, मतलब 9.2। H कैसे निकलेगा? विड्थ ऑफ द क्लास कैसे निकलेगा? वो निकलेगा डिफरेंस सब्ट्रैक्ट करके, मतलब 9.4 से 9.2 में सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो निकल जाएगा H। F1 और F2 कैसे निकलेंगे? FM तो 13 है, देखिए यहाँ पर FM 13 है, अभी मैंने बताया था कि भाई मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो है वो होगी FM। FM जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होगी उसकी वैल्यू हमने कैसे ढूंढी? आपको क्या करना है, इस वाले कॉलम में, मतलब ये वाला जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इसमें सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी कौन सी है उसको ढूंढना है। तो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी अगर आप ढूंढेंगे तो वो निकल के आएगा 13। तो ये वैल्यू होगी FM की, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी की FM। और F1 F2 क्या होगा? F1 F2 होगा ये जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है इसके जस्ट पहले वाली वैल्यू वो होगी F1, और इसके जस्ट बाद वाली वैल्यू जो होगी वो होगी F2। मतलब 13 तो हमारा FM था, FM के पहले वाली वैल्यू मतलब 11 जो होगी वो होगी F1, और जो FM के बाद वाली वैल्यू है मतलब 10 वो होगी F2। तो मतलब पिछली वाली वैल्यू, प्रिसीडिंग वैल्यू और सक्सीडिंग वैल्यू, ये जो होगी ये दोनों हमारी वैल्यूज होंगी, 11 और 10 जो होगी वो होगी F1 और F2। ये रहा, मैंने हाईलाइट किया आपके सामने F1 और F2। तो इन सभी वैल्यूज को अगर हम, जो हमने वैल्यूज निकाली हैं, अगर हम इस वाले फॉर्मूले में पुट कर देंगे, ये जो फॉर्मूला है इस वाले फॉर्मूले में अगर पुट कर देंगे तो हमें
वैल्यू मिल जाएगी मोड की। तो ये रहा फॉर्मूला, एल प्लस एफ एम माइनस एफ वन अपॉन टू एफ एम माइनस एफ वन माइनस एफ टू इंटू एच। तो इस वाले फॉर्मूले में हमने करस्पॉन्डिंग वैल्यूज रख दी, तो हमें वैल्यूज मिल गई इसकी 9.28। ये है आपका मोड। नाउ व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन मीन मीडियन एंड मोड। सो देयर इज अ रिलेशनशिप बिटवीन मीन मीडियन एंड मोड, दैट इज मीन माइनस मोड इज इक्वल टू 3 इनटू मीन माइनस मीडियन। सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन मीन मीडियन एंड मोड। सो दिस वॉज ऑल, थैंक यू वेरी मच।